इस तरह की टेबल फैन में रेगुलेटर अक्सर ख़राब होता है और रेगुलेटर ख़राब होने से इसको डायरेक्ट कैसे चलाएं। ये है इसका रेगुलेटर कनेक्शन और इसी रेजिस्टेंस के वजह से ये फैन रेगुलेट होकर चलता है। और ऊपर में लगे हुए ये रेड वेयर मोटर का कॉमन वेयर है और नीचे में ये येलो और ग्रीन रनिंग और स्टार्टिंग कॉइल में है और इसी में कैपेसिटर जोड़ा जाता है। और ये वाइट कलर का वेयर मेन लाइन है। किसी वजह से इस फैन का रेगुलेटर ख़राब हो जाए तो ऊपर में लगे हुए रेड वेयर को नीचे में लगे हुए पावर लाइन में जोड़ने से ये फैन डायरेक्ट चलने लगेगा और रेगुलेटर कनेक्शन हट जाएगा। आप भी चाहो तो ऐसे लगा